हेलो दोस्तों, जय श्री राधे। वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। मैं गीता आप सबका स्वागत करते हैं अपने यूट्यूब चैनल पे। सो हम लोग जा रहे हैं कार डिलीवरी के लिए। मेरी फ्रेंड ने कार लिया है, सो हम उसी के लिए जा रहे हैं। मेरा आज का आउटफिट ये है। और ये रही हमारी न्यू कार। लड्डू आ जाओ। सो हम लोग जा रहे हैं डिनर करने। अभी क्या हुआ? कुछ नहीं। और अभी थोड़ा सा हम लोगों को और टाइम लगेगा। हाँ, क्रेटा ली है ना भैया ने? हाँ, सो भैया ने क्रेटा ली है। सो हम लोग अभी डिनर के लिए जा रहे हैं और काफ़ी टाइम हो चुका है। और कार की पूजा होगी वो सुबह होगी, क्योंकि हमें काफ़ी लेट डिलीवरी हुई है, तो हम लोग सुबह करेंगे। फर्स्ट टाइम आए थे हम लोग, न्यू ईयर पे आए थे। सो बहुत ज़्यादा भीड़ थी और आज तो बिल्कुल भी भीड़ नहीं थी, हम लोगों ने आराम से किया। बट थोड़ा सा इनका सर्विंग जो था वो थोड़ा सा लेट था,
बाकी काफ़ी अच्छा लगा, खाना बहुत टेस्टी था, स्नैक्स में भी बहुत अच्छे थे। सो काफ़ी ओवरऑल बहुत अच्छा था। सो हम लोग घर पहुंच गए और घर पहुंच के हम लोगों ने कपड़े भी चेंज कर लिए हैं और आपको मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। आई होप आप लोगों को मेरा व्लॉग अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना, कमेंट करना, शेयर भी करना। बाय बाय, जय श्री राधे, लड्डू बाय बाय, बाय बाय।